governing council Nana College Dharbar to please come up for the warm felicitation to the vice chancellor. Dancing team of Jyoti Dance.
Guru Nanak Council, Mr. Chahal, Secretary Mr. Singh, our respected principal of the college, Mr. B. Shekhar, all the faculty members, and the supporting staff, my dear students, and members of the press, media, a very good evening to all of you. The students have truly mesmerized us by their performances. I was just hoping this moment would not come when the program would stop and I would be called to say a few words. But I just saw the program and I've seen that we will witness a few more performances. So I will be very brief in blessing my children. First of all, I have always had a very high opinion of this college, and I unfortunately never got a chance to visit this, and I'm truly blessed and honored at being called for this function today, and this is the first time I've come to visit this college, and I'm very much impressed, and it's such a great day when this college is celebrating the nostalgia, and it's the epilogue of this nostalgia. And I've just come to know the wonderful celebrations, the performances, the other activities that have taken place throughout the year, and which the college keeps organizing, and we keep hearing about them also. The Vice Chancellor has rightly appreciated this college, and I wish this college reaches its height and it becomes a university in a very short time. When I was visiting, I'm from Ranchi University, but when I was visiting Vinod Bhave University a few years back, when this college was part of the Vinod Bhave University, I was very much impressed by the cultural programs that were held there. And I must admit, being from Ranchi University, we never had programs of that level, where we used to see now. There I came to know that there is one Guru Nanak College from which this most of the best performances come from. When I became a part of this university, I came to know that you have a cultural department here in which you get the best teachers from around the region to train the students. And I would definitely like to meet those teachers who are bringing out the talents from these budding artists and who are blooming and bringing name and fame to the college, to the university, and I'm sure they will represent the nation also in due course. My best wishes to all the students. They have brought a bouquet of mini India here. We had performances across the regions, and it was really nice to see how the same students were singing in all different languages. They were dancing to Gujarati dances, to Bhangra dances. The tribal art dance was also very good. I will not appreciate the individual performances, but they were all perfect and performed very nicely. The teachers of the department also, I'm sure, have worked very hard with the students. And I wish this college, the students, all success. My blessings are with you, and I'm sure I'll get more occasions to interact with this college. Thank you very much. I also requested that Diljon Singh Rivard, Secretary, Governing Council, Guru Nanak College, Dharwad, to felicitate
us. Oh, man.
Now it's time to invite for another dance, which is Tere Lag Gaya. So give a huge round of applause to the dancing team. Thank you.
जवानी गिर जा Yeah.
Srivastava ji, guest of honor Shri Lajna Srivastava ji, हमारे बीच उपस्थित कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन श्री सत्यजीत कुमार सिंह जी, डीन स्टूडेंट वेलफेयर एसोसिएशन जयनीत सिंह जी, फॉर्मर सेक्रेटरी ऑफ झारखंड गवर्नमेंट श्री बीपीएल दास जी, श्री शर्मिला सिन्हा जी, वाइस प्रिंसिपल दिल्ली पब्लिक स्कूल अमलिंदु सिन्हा जी, और हमारे बीच उपस्थित शक्ति मंदिर कमेटी के सदस्य पिंड गुरुद्वारों के आए प्रधान सेक्रेटर्स, यहाँ के बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट्स और उनके माता पिता, और जो अतिथि भिन्न भिन्न जगह से आए हैं, उन सभी का स्वागत करते हुए आज इस कॉलेज को पूरे 50 साल पूरे हुए हैं, मैं आप सभी का यहाँ आने का धन्यवाद करता हूँ। इस कॉलेज को नई ऊंचाइयों तक ले जाने के लिए हमारे बीच हमारे प्रिंसिपल साहब, हमारे टीचर, इनका बहुत सहयोग रहा है, क्योंकि ये कॉलेज जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है 51वें साल में, ये और अपनी जवानी की ओर अग्रसर हो रहा है। चूँकि मेरा जन्म भी 1969 में हुआ था, तो इसके साथ मेरी भी उम्र बढ़ रही है, तो मैं भी इसके साथ अपने आप को मानता हूँ कि मेरी घट रही है, इसकी ज़्यादा बढ़ रही है, तो ये अपनी जवानी की तरफ बढ़ रहा है, मैं अपने बुढ़ापे की तरफ। सो बड़ा अच्छा लगा श्रीवास्तव जी ने जो आज हमारे बीच आज इस कॉलेज की जो सराहना की है, चूँकि यूनिवर्सिटी के हमारे कप्तान आप ही हैं, हम तो प्लेयर हैं, ऑलराउंडर हैं, जैसा बोलिएगा, बैटिंग करने को बैटिंग करेंगे, बॉलिंग करने को बोले बॉलिंग करेंगे, हम लोग के यहाँ कोई कमी नहीं है, बस हमारे कप्तान अब सुचारू रूप से बने रहे और हमें रास्ता दिखाते रहे, जीत की ओर हम लोग हमेशा अग्रसर रहेंगे, ये हम लोग का वादा है आपके साथ, करना चाहते हैं हम लोग साथ चलेंगे इस झारखंड स्पेशली धनबाद को, इस यूनिवर्सिटी को नई ऊंचाई में नई बुलंदियों की तरफ हम ले जाएंगे। जिस कॉलेज को हमारे बच्चों ने जो परफॉर्मेंस दी है, चूंकि कॉलेज इन स्टूडेंट से इन बच्चे से ही आगे बढ़ता है, मुझे बड़ी फख्र महसूस होता है कि हमारे कॉलेज की बच्चियां दिन पर दिन बड़ी तरक्कियां कर रही हैं, और इस कॉलेज का नाम, धनबाद का नाम और यूनिवर्सिटी का नाम पूरे झारखंड में नहीं पूरे भारत देश में नाम रोशन कर रही है। मुझे बहुत खुशी होती है कि स्टूडेंट को जब 26 जनवरी को हम लोग सर्टिफिकेट देते हैं उनकी परफॉर्मेंस के चलते, तो वो सर्टिफिकेट की संख्या हर साल दुगनी चौगनी होती जाती है। इस साल करीबन 250 से 300 स्टूडेंट को हम लोग ने उनकी उपलब्धियों के लिए सर्टिफिकेट दिए हैं, जो कि बड़ी ही अपने आप में उपलब्धि है। मुझे बात खुशी हो तो बताने हमारे 62 स्टूडेंट यहाँ विभिन्न विषयों में स्टेट टॉपर हुए हैं, और उससे भी ज़्यादा खुशी मुझे ये हो रही है कि उसमें 58 लड़कियाँ हैं, इसलिए बच्चियों का इस कॉलेज में बहुत बड़ा योगदान है। इनकी कार्य क्षमता, इनकी इच्छा शक्ति और इनका जो कॉलेज में पढ़ने का और अपने आप को ऊपर ले जाने का जो जज्बा है, मैं उन्हें सलाम करता हूँ। ना सिर्फ पढ़ाई में बल्कि खेल कूद के क्षेत्र में हमारे कॉलेज ने बहुत नाम कमाया है, हर वर्ग में जब तक पहले या दूसरे स्थान में रहे हैं, ये भी हम लोग के लिए भाग्य की बात है। इन बच्चियों ने झारखंड के बाहर भी अपनी इस परफॉर्मेंस को, अपनी यूनिवर्सिटी को, अपने धनबाद का परचम लहराया है, और विशेष तौर पर गवर्नर हाउस से भी इनको इन्विटेशन मिला था, बैसाखी में स्पेशली इन्विटेशन दे के उन्होंने बुलाया था, और इनकी परफॉर्मेंस ने उन्हें वहाँ जाके भी परचम लहराया है। हमारे एनसीसी के जो स्टूडेंट हैं वो हर साल यहाँ धनबाद में जो परेड होती है उसमें तो ऊपर रहते ही हैं, बल्कि दिल्ली में भी जो परेड होती है उसमें भी मेरे
डांसेस के स्टूडेंट भाग लेते हैं और यहाँ का गाना पसंद करते हैं। हमारे एनसीसी स्टूडेंट में 11 बच्चों ने आर्मी ज्वाइन की है, जो आज देश की सेवा में देश के लिए अपनी जान देने में लगे हुए हैं। और धनबाद में जो हमारे बच्चे हमारे बीच उपस्थित रहते हैं, वो मेरी हमेशा प्रिंसिपल की हमारे गवर्निंग काउंसिल की यही चेष्टा रहती है कि बच्चियों को हम अपनी बच्चियों की तरह समझते हैं, अपने बच्चों अपने स्टूडेंट को हम लोग आगे बढ़ाने में हमेशा तत्पर रहते हैं। टाइम ज़्यादा हो गया, भूख भी सबको लगी होगी, चलिए हम सब मिलकर आज डिनर का आनंद लेते हैं। हमारे श्रीवास्तव जी हमारे बीच उपस्थित हैं, आज इनको मकई की रोटी और सरसों का साग खाते हैं। हमारे बीच उपस्थित होकर मैंने हमने गौरव महसूस किया है, मैं आप सभी का आभार व्यक्त करता हूँ यहाँ आने का। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। आ रहा है
भाई का ही वीडियो हो रहा है ना, वीडियो हो रहा है। दैट वाज एन कट। आजकल ईस्ट जोन में 72 टीम्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, चार पूल में बटा हुआ, चार पूल में 18 18 18। वी हैव टू प्ले 5 राउंड्स बिफोर एंटरिंग द क्वार्टर फाइनल। यार ये पैसा घर में भेजने के लिए तब तक आपने यूजर को फोन किया कि सर आज हम अभी हम आपको ऑल ओवर उसका प्रिंसिपल सेक्रेटरी से बात कर रहे हैं। क्या नाम है सेंट्रल यूनिवर्सिटी से?